तो आप लोग देख सकते हैं जो प्रोडक्ट का कीबोर्ड है, आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। इसके जो टाइपिंग की टेस्ट है वो भी करने वाले हैं। इसकी साउंड भी सुना दूंगा मैं आज आपको। बहुत अच्छा कीबोर्ड है। बॉक्स को रखते साइड में। आप लोग देख सकते हैं इसकी साउंड सुनाते हुए। इसका जो स्पेस बार है ना बहुत ढीला है, मतलब बहुत लूज है, बहुत नॉइज़ करता है। इसकी टाइपिंग की जो साउंड है वो सुना देता हूँ मैं आपको। आप स्पेस बार के नॉइज़ सुन ही सकते कैसी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जल्दी से।